इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि स्काई बोर्ड के अगर आपको साउंड में इशू आता है कुछ भी, तो उसको आप कैसे मैनेज या ठीक कर सकते हैं, ये मैं आपको बताऊंगा। तो ध्यान से वीडियो को देखिएगा। तो अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है कुछ भी लाइक साउंड में, तो उसमें आप एक काम करिए। यहाँ पर आपको इस तरीके से ये सोर्स का बटन दिखाई देगा। सोर्स के नीचे आपको मेन्यू का बटन दिखाई देगा। इससे आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा इधर साइड में जाना है इस पे। ठीक है, और यहाँ पर आपको साउंड में दिखाई दे जाएगा ये वाला जो ऑप्शन है, इसमें म्यूज़िक लगाइएगा। एंड सराउंडिंग जो है आप इसे चाहे मैनेज कर सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं या ऑन ऑफ कर सकते हैं। जो करना चाहे वैसे तो ऑफ ही कर दीजिए। एंड यहाँ पर AVL को आप ऑफ कर दीजिए, बैलेंस को आप ज़ीरो पर रखिए। ठीक है, और बाकी साउंड में म्यूज़िक ज़रूर लगाइएगा, इतना आप कर दीजिएगा। एंड फिर आपको एक दफ़ा अपने टीवी को बंद करके खोलना है। और अगर आपके इसमें म्यूट का बटन लगा हुआ है तो म्यूट को आप सेटअप कर लीजिएगा और वॉइस को यहाँ पर बढ़ा लीजिएगा इस तरीके से। ठीक है, कभी वॉइस को आप बंद ही कर दें, तो ये चीज़ आप कर दीजिएगा, फिर आपकी जो प्रॉब्लम होगी वो ठीक हो जाएगी। तो ये छोटा सा प्रोसेस रहता है बस इसका। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।